व्हाट्सअप गाइस, इस चंदू मिश्रा। गाइस पहले तो एक काम करो, नीचे हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दो। कर दिया? ठीक है। सो गाइस आज मेरे साथ है मेरा दोस्त दीपक। तो गाइस देखते हैं कैसे हमें प्रैंक करते हैं। सो प्लीज वॉच इट। हमारी फोटो ले लोगे? भैया एक फोटो ले लोगे हमारा एक फोटो ले लोगे? एक्सक्यूज मी, एक फोटो ले लोगे हमारा?
सो गाइज आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दिया ना? कर दिया होगा यार, वीडियो इतनी अच्छी है। तो गाइज अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया तो हमारी वीडियो को लाइक भी कर दो और शेयर भी कर दो और ढेर सारे नीचे कमेंट्स भी डाल दो और देखते रहिए एके प्रैंक।